तो भाई लगता है आज यहाँ की लाइट गई हुई है। तो भाई मैं क्या कह रहा था आप लोगों को कि भाई गर्मी बहुत है यार, मतलब हर जगह बारिश हो रही है। एक अपने शहर है जहाँ भगवान दिखते हैं नाराज हो गए। ये चेक करो अपनी अपाचे को। आज मैं बहुत दिनों बाद ब्लॉग बना रहा हूँ, मतलब शाकुम्भरी देवी गया था, बस वही ब्लॉग बनाया था। उसके बाद तो गाइस टाइम सही लग रहा था भाई, पता नहीं लाइफ इतनी बिजी हो चुकी है ना गाइस, मतलब कि समय तो बिल्कुल मिलता ही नहीं। गाइस लगता है बारिश हो रही है यहाँ पे, मतलब 1 घंटे की दूरी है जगाधरी से यमुनानगर। बारिश, वाह भी वाह, देख सकते हो सड़क गीली पड़ी है पूरी। और हमारे वहाँ की सड़क तो भाई सूखी हुई है बिल्कुल, नामो निशान नहीं है किसी चीज़ का। भाई इससे पहले फ़ोन फान भी जाए, इसे निकालते हैं फिर चलते हैं आगे। चलो कोई चक्कर नहीं गाइस, इसी बहाने थोड़ा वो ब्लॉग तो बना रहा हूँ। फिर बारिश से डर गया।
तो भाई थोड़ी देर में पहुँचने वाले अपने समर भैया के पास। वहाँ मिलेंगे अपने मोक्ष भैया, मोमोज वगैरह खाएंगे और बातचीत करेंगे। भाई साहब संडे करके भीड़ बहुत है भाई। शुक्र है भाई मैं मुझे अपने आगे बाजार में नहीं गया, नहीं तो भैंस की आग हो जाती है आज तो। गाइस वहाँ पता है क्या चक्कर है, मार्केट पूरी बंद होती है गाइस। वहाँ के जो बाहर के लोग होते हैं कपड़े कपड़े की सेल लगा के रखते हैं गाइस, ताकि जो गरीब बंदे हैं वो थोड़ी बहुत सेल कर सके। तो गाइस छपरी गाइस, अगर बारिश आ गई ना तो भाई धन में गिर जाएगी। गाइस ये हरियाणा की हरियाली वाली बस, इसके लोग उठाए बिल्कुल भाई, एसी बस है, एयर कंडीशनर, बाकी सब बैठे हैं मेरे यार दोस्त, बस मैं ही एक रह गया हूँ जो बैठा नहीं हूँ। सबके भाई मजे मजे।